ठंड लगते ही फीवर, फ्लू, सर्दी, खांसी ये सब चीजें सिर्फ मौसम की वजह से नहीं, इम्यूनिटी वीक का भी सिग्नल हो सकता है। ठंड के मौसम में ब्लड वेसल्स श्रिंक हो जाती हैं, इससे नेजल इम्यूनिटी वीक होती है, वायरस आसानी से अंदर घुस जाता है। ठंड में इतनी ज्यादा धूप नहीं रहती है तो सनलाइट कम लेते हैं, जिसकी वजह से विटामिन डी डाउन हो जाता है और इम्यूनिटी भी डाउन हो जाती है। प्लस कैसा रहता है कि लोग इंडोर कॉम्पैक्ट स्पेस में ज्यादा रहते हैं, वायरस फास्ट सेपरेट होता है। तो इम्यूनिटी को स्ट्रांग रखने के लिए आप सर्दी में गर्म पानी पीजिए, विटामिन डी एक्सपोजर करिए, जिंक, विटामिन सी रिच डाइट लीजिए और मास्क अगर कोल्ड एकदम पीक सीजन पर हो। और अगर आपको कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसे हेल्दी वीडियो के लिए जुड़े रहिए। स्वस्थ रिपोर्ट विद आजाद।